नमस्कार दोस्तों, मैं कावेरी ड्रीम वर्ल्ड में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि 2-3 दिन से बहुत ही ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, तो आप लोगों से निवेदन है कि बहुत सारा पानी पीजिए और अपने बॉडी को हाइड्रेट रखिए ताकि आप लोगों को कोई समस्या ना हो। छोटे छोटे बच्चों को भी हाइड्रेट रखने की कोशिश कीजिए। पशु पक्षियों के लिए थोड़ा पानी की व्यवस्था कीजिए ताकि उन लोगों को थोड़ा आराम मिल सके। और मेरे वीडियो जो लोग देख रहे हैं मुझे सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे कमेंट्स भेजिए ताकि मैं जान पाऊँ कि मुझे कौन लोग देख रहे हैं। मुझे आप लोगों से बात करने में बहुत अच्छा लगता है। देखिए दोस्तों, मैं थोड़ा सा पानी लाई हूँ बॉटल में देने के लिए। ये देखिए, मैं थोड़ा पानी डाल रही हूँ ताकि पक्षी लोग आकर पी सके और उन्हें थोड़ा आराम मिल सके। तो फिर हम लोग छोटे से वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।